आज के दिन में 100 रुपये में क्या क्या चीज खाने वाले हो आपको इस वीडियो में देखकर पता चल जाएगा। तो अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले मैंने 20 रुपए का रियो का बिस्कुट ले लिया और इसको चाय के साथ खा लिया, मजा आया। इसके बाद मेरे पास 80 रुपए बचे थे जिसमें मैंने 30 रुपए के छोले खा लिए। छोलों का जायका बहुत मजेदार था। अभी मेरे पास 50 रुपए बाकी थे जिसमें मैंने 20 रुपए के चिप्स ले लिए। जब मैंने चिप्स का जायका चखा तो ये बहुत मजे के थे। इसके बाद मेरे पास 30 रुपए बचे थे। 30 रुपए में मैंने 20 रुपए के नमकवारे के पैकेट ले लिए और 10 का टपॉप्स ले लिया। नमकवारों का जायका बहुत मजेदार था। टपॉप्स का पैकेट खोला तो ये बहुत कड़वा था। आज का व्लॉग भी यहीं पर ही खत्म किया।